जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जनाब अज माशाल्लाह 6 बकरा की लाट आ गई ने 2024 की कुर्बानी ते लगन वाले माशाल्लाह बकरे न। ते बड़े दोस्तों की फरमाइश भी आई कि फौजी भाई वजनी बकरे लिया दो जेडे 50 kg 45 kg दे बकरे होवन। अज जनाब 45 तो 50 kg वाले माशाल्लाह बकरे आ गए ने, खूबसूरत और नायाब तोहफे और वीडियो ने शुरू तो लाते आखिर तक जरूर वॉच करना है। पहले नंबर पे आगे ने वाइट माशाल्लाह खूबसूरत माशाल्लाह बकरा तोता पे चंगी झालर चे और माशाल्लाह दो दांदी ने और खूबसूरत माशाल्लाह लॉबरा टोर फिर के विखा रहे हैं। चारा भी जानवर को खवा के विखावन का मकसद होता है कि सेहतमंद और माशाल्लाह एक्टिव ने और डिमांड ही मुनासिब हो सी। हालांकि लख रुपये वाली चीज़ बिरा लेकिन फौजी गोट फार्म ते 1000 रुपये मिल सन। ए पठोरा है, अगर तुसी किसी फार्मर तू या किसी मंडी का विजिट कर सो ना तो पठोरा का 80 90 हज़ार रुपये डिमांड कर दें, क्योंकि हुसन और खूबसूरती का पैसा होता है। तो लो बिरा उस तो बाद ब्लैक मक्खी चीना आ गया, जिंदा वजन 50 तो 55 kg माशाल्लाह वजन है, 36 इंच 37 इंच की हाइट है और वेल कमाल दी। तलो बिरा बंदे नू नाल बिठा ही तय कि तुहानू हाइट का भी पता लगे कि छोटा मोटा नहीं है माशाल्लाह, चंगे हाइट लेंथ वाला माशाल्लाह पठोरा ही ने और दो दांत और खस्सी पठोरा है। तो लो बिरा शेरा बीतल माशाल्लाह दो दांदी ने और खस्सी पठोरा है, जिंदा वजन 45-47 किलो माशाल्लाह दा जिंदा वजन ही ने और जनाब 35-36 इंच की हाइट है। खूबसूरत माशाल्लाह पठोरा ही ने, गुलगुला जिन्होंने ना गोशत बरो है माशाल्लाह पठोरा, इन्हें गोशत बरा माशाल्लाह पठोरा हर पॉइंट वालों जबरदस्त, कोई ऐसा पॉइंट नहीं जरा घट हो, हर पॉइंट वालों जबरदस्त ने खूबसूरत ही ने और बिरा ए लख वाली चीज़ है। इंशाल्लाह फौजी गोट फार्म ते 1000 रुपये मिल सन। खूबसूरती हुसन क्वालिटी नस्ल और तुहाडी अखां दे सामने माशाल्लाह वेखो जी। सुन्नत इब्राहिमी ते जेडे सोहने जानवरों ने ओडा ही सवाब होंदा बिरा ते फ्रैश दो दांत बिरा डिटेल नाल चेक करवा रहे। तो लो बिरा हुसन और खूबसूरती दी माशाल्लाह खीर होगी ने, एक दो चढ़दे सोहने माशाल्लाह पठोरे ही ने, 36 इंच की हाइट ने, 35 तो 36 इंच 45 kg जिंदा वजन खूबसूरत। हालांकि जो बकरा तो दिखाते 55-60 किलो आखते नहीं बिरा 45 तो 47 किलो जिंदा वजन ही ने, चंगे कन्ना दे लापर ही ने, बंदे नू नाल खड़ा किया तो हाइट का ही पता लगे। हाँ कोई मेरे को आवना चाहे बिरा मेरे को आके भी तुसी जानवर लै सकते ने। आओ मेरा बिरा लोकेशन लुडन शहर जिला विहाड़ी है, लुडन मेन अड्डे ते UBL बैंक और PSO पंप दे सामने। इतना मेरा सोना भाई आओ आके वेख के ले जाओ, ठीक है ना। पूरी डिटेल ना तुम दस रहे हैं। तो लो बिरा चारा भी खवा के विखा रहे हैं और टोर फिर के विखा रहे हैं कि सेहतमंद और माशाल्लाह एक्टिव ही ने। तो लो बिरा हुसन और खूबसूरती माशाल्लाह वेखियो, एक दो चढ़दे सोहने माशाल्लाह जानवर, 36 इंच हाइट, जिंदा वजन 45-47 किलो, खूबसूरत माशाल्लाह फेस ब्यूटी, कलर क्वालिटी, बेल जबरदस्त, दुम जबरदस्त, कोई ऐसा पॉइंट नहीं जरा घट हो तो टोर फिर के विखा रहे हैं, कोई लंगड़ा लूला नहीं। तो लो बिरा आखिरी नंबर ते आ गए ने लाल खट्टा मक्खी चीना शुमार होंदा जनाब, खूबसूरत प्योर मदरसा नस्ल का पठोरा ही ने। और बिरा यही चीज़ां अगर तुसी मंडियां दा विजिट कर सो या अयालियां कोल पुछो तो ये नाल 6 बकरे की लाट घटो घट तो ना बिरा घटो घट तो 70,000 तो घट गल नहीं सुननी होना, लेकिन बिरा अपना रेट बिल्कुल नहीं होना ने, बिल्कुल जायज़ और मकूल राइट हो सी। बाकी जनाब जिस बिरा चाहिए जनाब स्क्रीन पर नंबर चलता पिया, राबता करके मुनासिब कीमत